अगर आपके पास भी BS6 सुपर स्प्लेंडर है और उसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम है, आपको हम साउंड सुनाते हैं कि इस बाइक का साउंड कैसा है। तो आज हम आपको बताएंगे कि इस साउंड की प्रॉब्लम को किस तरीके से हमेशा के लिए सोल्व करना है, जो BS6 सुपर स्प्लेंडर में ज़्यादा तरीके से आ रही है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि हम इसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम को कैसे दूर करेंगे, तो इसके अंदर हमने ब्लॉक के अंदर 2 पैकिंग डाले, जो जिस कारण इसकी चेन का जो गैपिंग है वो थोड़ा और ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो इसका और डबल पैकिंग इसके हमने बदले हैं, तो इसका ये पार्ट्स नंबर है जैसे बदला है। और हम इसके अंदर एक न्यू चेन टेंशनर को डालेंगे, ये चेन टेंशनर है। फिर उसके बाद हम आपको इस बाइक का कंप्लीट करके इस बाइक का आपको हम साउंड सुनाते हैं कि किस तरीके से इसका साउंड चेंज हो चुका है। ये हमारी बाइक कंप्लीट हो चुकी है। जैसे कि हमने इसका लिफ्टर चेंज करा और डबल पैकिंग लगाकर टेपिट की सेटिंग सही से कर दी है। और अब इसको हम आपको साउंड सुनाते हैं कि किस तरीके इसका साउंड हो चुका है। तो हम ये चाबी ऑन करते हैं और सेल पर स्टार्ट करते हैं। और अब आप इस बाइक का साउंड सुनिए किस तरीके से इस बाइक का साउंड, जैसी बाइक का साउंड पहले था उसी तरीके से इसका बाइक का साउंड हो चुका है। इसकी हमेशा की जो प्रॉब्लम थी कि इसका बार बार लिफ्टर ख़राब हो जाता था और जैसे कि साउंड बनाने लग जाती थी, टेपिट जैसे आवाज़ करने लग जाते थे, ये हमेशा का प्रॉब्लम ख़त्म हो चुका है। जैसे हम आप देख सकते हैं कि इसका साउंड कितना स्मूथली आ रहा है। तो ये थी हमारी आज